ख़वातीन और हज़रात, फ़ज़ाइया के शाहीनों को इन फ़ज़ाई मुज़ाहिरों पर मलका हासिल करने के लिए नहायत दुश्वार और कोहना मुश्क तरबियती अमल से गुजरना होता है। बकौल शायर, ये सारे अदब आदाब हुनर यूं ही तो नहीं आ जाते हैं, उम्रें तज देनी पड़ती हैं एक हर्फ रकम करने के लिए। और अब आप देख सकते हैं कि परेड वेन्यू के बाएं जानिब से विंग कमांडर उस्मान अली एक मरतबा फिर अपने तैयारे को परवाज करते हुए परेड वेन्यू की जानिब बढ़ेंगे और सलामी के चबूतरे के ऐन सामने इन्वर्टेड फ्लाइंग का एक दिलकश मुजाहरा। ये आपके ख़वातीन हज़रात सामने उल्टी परवाज करता हुआ JF-17 तैयारा, देखने में सहल, करने में इंतहाई मुश्किल, जरा सी गलती पायलट के लिए जानलेवा भी साबित हो सकती है। और अब आप मुशाहिदा करेंगे थंडर टर्न का मुजाहरा, जिसमें तैयारा परेड वेन्यू के ऐन ऊपर अपनी पूरी घनघरज के साथ एक मुख्तसर से दायरे में चक्कर मुकम्मल करेगा। थंडर टर्न के दौरान तैयारे का पायलट कशिश सकल के मुकाबले में 8 गुना ज्यादा कुव्वत के जेर असर होता है और ऐसी हालत में अपने होश हवास और तैयारे दोनों पर काबू रखना फ़ज़ाइया के हवाबाजों का खासा है। यह आपके सामने परेड वेन्यू की जानिब से थंडर टर्न का मुजाहरा, जहाज के इंजन से निकलते हुए शोले आप अपनी आंखों से देख सकते हैं। और अब विंग कमांडर उस्मान अली परेड वेन्यू के बाएं जानिब से आते हुए आपके सामने एक बैरल रोल पेश करेंगे और ये ख़वातीन और हज़रात JF-17 थंडर तैयारा फजा में बैरल रोल के लिए बुलंद होते हुए तैयारे ने एक तसव्वुराती बैरल के गिर्द एक मुकम्मल अपना चक्कर किया और अब अगले मुजाहिरे की तरफ बढ़ रहे हैं, जिसे फ़ज़ाई इस्तिलाह में हाई अल्फा पास कहा जाता है। JF-17 थंडर तैयारा जहां आवाज से दुगनी रफ्तार पे परवाज कर सकता है, वहीं इसमें इंतहाई कम रफ्तार पे परवाज करने की सलाहियत भी मौजूद है, जो क्लोज एयर कॉम्बैट में एक कलीदी हैसियत रखती है। यह आपके सामने परेड वेन्यू की दाएं जानिब से आते हुए विंग कमांडर उस्मान अली इंतहाई कम रफ्तार पर परवाज करते हुए सलामी के चबूतरे के सामने से गुजर रहे हैं। और अब आप देखेंगे तैयारा अपनी घनघरज के साथ मसल क्लाइंब का मुजाहरा करेगा, जिसमें महज अपने इंजन के जोर पे यह तैयारा फजा में एक्सेलरेट कर रहा है। और अब विंग कमांडर उस्मान अली अपने तैयारे को परेड वेन्यू के सामने की जानिब से लाने के लिए रीपोजिशन कर रहे हैं और यह होगा आज का आखिरी अलविदाई मुजाहरा JF-17 की जानिब से, जिसका नाम है वर्टिकल रोल। परेड वेन्यू की जानिब बढ़ते हुए सलामी के चबूतरे के ऐन ऊपर तैयारे को अमूदी सिफ्त में प्रवास करते हुए विंग कमांडर उस्मान अली इस्लामाबाद की नीलगू फजाओं में रोपोश हो जाएंगे और ये आपके सामने ख़वातीन और हज़रात फजा में बुलंद होता हुआ JF-17 तैयारा अपना अलविदाई मुजाहिरा पेश कर रहा है।